दोस्तों, क्या आपको पता है कि दुनिया में पहला टाइपराइटर कब आया था? नहीं पता? डोंट वरी, मैं बताता हूँ। दुनिया में पहला टाइपराइटर 1868 में इन्वेंट हुआ था, जिसमें कीज की पैटर्न एबीसीडी से शुरू होती थी, यानी कि सभी कीज को अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में अरेंज किया था। लेकिन इसकी वजह से लोगों की टाइपिंग स्पीड बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो गई थी, इसलिए जो कीज की आर्म होती थी उसे नुकसान होता था। इसलिए कीज की पैटर्न को चेंज किया गया और QWE ऐसे अरेंज किया गया।